एक जलते हुए रेगिस्तान में एक दादी और एक बंदर रहते थे। एक दिन गर्मी इतनी बढ़ गई कि दोनों ने सोचा, चलो ठंडक का कुछ जुगाड़ करते हैं। दादी बहुत दूर पहाड़ों की तरफ चली और वहां से बेड बेड बार्फ के आयंटी उठाकर लाई। बंदर भी दूर तक दौड़कर ठंडी घाटियों से आइस ब्रिक्स लेकर लौट आया। दोनों पसीने से भीग गए पर हिम्मत नहीं हारी। फिर रेगिस्तान के बीच दोनों ने मिलकर अन बार्फ की ईंटन से एक चमकदार आइस ट्रेन बनाई। दादी ने रेत हटाकर एक सीधी बार्फ की पटरी बनाई और बंदर ने उस पर ट्रैक लगाया। जब ट्रेन तैयार हुई, दादी और बंदर ने उसे पटरी पर धक्का दिया। आइस ट्रेन चल पड़ी और प्योर रेगिस्तान में ठंडक फैल गई। दोनों खुशी से चिल्लाए, ये हुई ना हमारी बार्फ की सवारी।